हेलो फ्रेंड, ये देखिए हमारे पास ब्लूटूथ स्पीकर आया हुआ है बनाने के लिए। चलिए इसको देखते हैं क्या दिक्कत है। देखिए फ्रेंड, साउंड नहीं आ रहा है। इसका साउंड बिल्कुल नहीं आ रहा है। ऑन तो हो गया पर साउंड नहीं है फ्रेंड। चलिए इसको खोल कर चेक करते हैं क्या दिक्कत है अंदर। देखिए फ्रेंड, इसका आगे से खुलेगा फ्रेंड। देखिए आगे से खुलेगा ये। ए टू जेड हम आपको बताएंगे फ्रेंड, स्पीकर कैसे बनता है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब करें फ्रेंड और लाइक भी करें। देखिए सबसे पहले इस स्पीकर को बाहर निकालेंगे। अब देखेंगे इसका जो वायर है, ये देखिए फ्रेंड, इसका वायर छूट गया है। चलिए इसको सोल्डर मारते हैं, फिर चेक करते हैं। अब इसको चालू करके देख लेते हैं। Xiaomi Music Speaker Bluetooth mode। ये देखिए फ्रेंड, ये बिल्कुल चालू हो गया है और इसमें साउंड भी आ रहा है। सिर्फ इसका यहीं से दिक्कत है फ्रेंड, इसके स्पीकर से ही। चलिए इसको पैक करते हैं। चलिए फ्रेंड, अब इसको चेक करते हैं। ये देखिए Xiaomi Music Speaker ऑन हो गया Bluetooth और mode। इसका साउंड भी आ रहा है, एकदम मस्त आ रहा है। चलिए इसको पैक करते हैं। कैसी लगी आपको हमारी वीडियो, और हमको कमेंट करके बताएं फ्रेंड, ठीक है।